आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप स्नैपचैट में कोई भी वीडियो बना रहे हो या फिर कुछ भी कर रहे हो एंड आपका स्नैपचैट साउंड जो है वो आवाज़ वो वर्क नहीं कर रहा है। जैसे कि यहाँ पर मैं फॉर वीडियो बनाने के बाद यहाँ पर मेरा नहीं साउंड वर्क हो रहा है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर आवाज़ भी किया है, तो आवाज़ करने के बाद भी यहाँ पर मेरा वो आवाज़ नहीं आ रहा, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि यहाँ पर मैंने बैक हो जाना है। बैक होने के बाद आपने क्या करना है कि आपने अपने स्नैपचैट को अपडेट कर लेना है। सब फर्स्ट ऑप्शन ये है कि आपने अपने स्नैपचैट को अपडेट करना है। देन उसके बाद आपने क्या करना है कि स्नैपचैट के आइकन पर क्लिक करना है। जब यहाँ पर आप आइकन पर क्लिक करेंगे देन उसके बाद आपको लेफ्ट साइड में एक आइक ऑप्शन आ रहा होगा जो कि इन्फो का ऑप्शन आ रहा है। देन उसके बाद आपने यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है कि आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर आपने क्या करना है कि ऐप परमिशन का ऑप्शन आ रहा होगा, तो यहाँ पर आपने क्या करना है कि ऐप परमिशन में चले जाना। जब आप ऐप परमिशन पे जाएंगे देन उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से ऑप्शन देखने को मिल रहा है। देन उसके बाद आपने क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको माइक्रोफोन का ऑप्शन आ रहा होगा, तो यहाँ पर आपने क्या करना है कि माइक्रोफोन में चले जाना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर डोंट अलाउ होगा, तो यहाँ पर आपने क्या करना है कि अलाउ कर देना। जब आप यहाँ पर अलाउ कर देंगे देन उसके बाद जो भी प्रॉब्लम आपकी आ रही हो रही थी वो प्रॉब्लम आपकी ठीक हो जाएगी। अगर आप स्नैपचैट में जाएंगे एंड फिर से वीडियो बनाएंगे तो वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर ये प्रॉब्लम तब भी नहीं सॉल्व हो रहा तो एक बार आप अपना क्या करना है कि आपने फ़ोन को ऑफ ऑन कर लेना है। देन उसके बाद फिर से ये ट्राई करना है। देन उसके बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको कोई डाउट है या क्वेश्चन है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं।